दोस्तों रेलवे स्टेशन के सीसीटीवी कैमरे की एक ऐसी वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आई है जिसमें एक शख्स पलक झपकते 3 मोबाइल लेकर गायब हो गया। हमेशा रेलवे स्टेशन पर सावधानी बनाकर रखें और भीड़ वाली जगह से दूर रहे। ध्यान से देखिए इस वीडियो में। ये पहला मोबाइल निकालता हुआ, ये दूसरा मोबाइल, एक एक करके 3 मोबाइल लेके चला गया।